हेलो दोस्तों, मैथ विथ अमर में स्वागत है आपका। आज हम लोग देखेंगे टाइपिंग करना। जिनका भी बिहार एसएससी और एसएसबी हेड कांस्टेबल का टाइपिंग है कोविड के बाद, उनके लिए ये बेस्ट वीडियो है। टाइपिंग देखिए कैसे की जाती है टाइपिंग के लिए। यहाँ देखिए दोस्तों, ये होम रो है, ASDF सेमी कॉलम LKJ है ना, ये होम रो है। होम रो पर हाथ रखेंगे और वहाँ मीटर देखेंगे। मीटर क्या है? मीटर ये। और यहाँ देखिए टाइपिंग करेंगे। टाइपिंग देखिए, देखिए दोस्तों, ये हो गया। ये 100% एक्यूरेसी है और 55 पर मिनट वर्ड पर मिनट स्पीड आया है। तो ऐसे ही टाइपिंग करते रहिए पूरा अच्छा से और एकदम कॉन्सेंट्रेट के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।